आप कौन हैं? आप यहाँ क्यों हैं? क्या आप ऐसी ही जिंदगी जीना चाहते हैं? अपने आप से प्रश्न कीजिए और जब तक जवाब नहीं मिल जाए अपने आप से पूछिए Who are you? और तब तक पूछिए जब तक ये जवाब ना मिल जाए You are the king. आज आप अपनी जिंदगी में यही बने रहना चाहते हैं जो आप हैं, या फिर आप अपने आप को बदलना चाहते हैं? प्रश्न आपके पास है और जवाब भी आपके पास है। क्या है आप? क्या होना चाहते हैं? जब तक आप अपने आप से प्रश्न नहीं करेंगे आपको कभी जवाब नहीं मिलेगा। चुपचाप बैठने से कुछ नहीं होगा। उठिए और पूछिए अपने आप से, आप क्यों अपनी जिंदगी को बर्बाद करना चाहते हैं? या फिर आप में वो है जो आप बनना चाहते हैं? प्रश्न भी आपके पास है और जवाब भी। तो फिर किसका इंतजार कर रहे हैं? किसका इंतजार कर रहे हैं आप? पूछिए अपने आप से कि आप यही घटिया सी जिंदगी जीना चाहते हैं या फिर आप बनना चाहते हैं वो जो आपका अपना सपना है। फिर से कह रहा हूं, पूछिए अपने आप से Who are you? और जब तक इस बात का जवाब ना मिल जाए Who are you? तब तक अपने आप से प्रश्न पूछते रहिए और एक दिन जवाब जरूर मिलेगा जवाब। और जवाब आएगा You are the king. और अब आप सोच रहे होंगे कि ये जवाब आएगा, ये जवाब अपने आप आएगा। ये जवाब ऐसे नहीं आएगा। ये जवाब आएगा, लेकिन ये जवाब अपने आप नहीं आएगा। ये जवाब आएगा हमारी मेहनत से, हमारे कर्मों से। और जब तक हम कर्म नहीं करते, जब तक हम मेहनत नहीं करते, तब तक हम वो राजा नहीं बन पाएंगे। तो उठिए और अपने आप को बिल से बाहर निकाल कर तैयार हो जाइए। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर जरूर कीजिएगा। साइनिंग ऑफ, स्टार मोटिवेशन।